Hello friend, welcome to Technical Knowledge by Vimal Kumar. Now today I'm gonna show you how to lock your device without using power button. दोस्तों आज का जो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज के वीडियो में आपको ये बताने वाला हूँ कि आप अपने फ़ोन को लॉक कर सकते हो विदाउट पावर बटन को प्रेस किए बगैर। तो दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन पर टैप करें मेरे लेटेस्ट एंड अपडेटेड वीडियोज़ के अपडेट्स को पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होगी। उस एप्लीकेशन का नेम है दोस्तों तो आप यहाँ पे देख सकते हो बहुत कम एमबी का एप्लीकेशन है। तो काफ़ी स्मॉल एप्लीकेशन के 1 मिलियन इसकी डाउनलोड है एंड 4.3 इसकी रेटिंग है। तो ये काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है। तो फ्रेंड्स आपको डाउनलोड करने के बाद कुछ परमिशन यहाँ पे मांगेगा। जस्ट ये मेरा यहाँ पे डाउनलोड हो रहा है। डाउनलोड करने के बाद जस्ट आप इसे स्टार्ट कर लेना है इस एप्लीकेशन को। और मोबाइल के सेंसर के पास जब कोई ऑब्जेक्ट यहाँ पे आएगा तो और डायरेक्टली ये आपका जो फोन है लॉक हो जाएगा। जस्ट मैं इसे ओपन कर ले रहा हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ पे कुछ परमिशन लॉक करने के लिए बोल सकता है टेस्ट टू स्टार्ट। तो यहाँ पे मैं रेड बटन पे टैप कर रहा हूँ। तो यहाँ पे डिवाइस परमिशन अलाउ करने के लिए बोल रहा है। तो जस्ट कर ले रहा हूँ। यहाँ पे एक्टिवेट करने का ऑप्शन एक्टिवेट कर ले रहा हूँ मैं। तो अगर फ्रेंड आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके स्टार्ट कर लेते हो टेस्ट टू स्टार्ट अभी एप्लीकेशन स्टार्ट होगा। जस्ट आप कहीं कॉल करते करते आप अगर अपने फ़ोन को पॉकेट में डाल लेते हो तो डायरेक्टली आपका फ़ोन जो है लॉक हो जाएगा। तो जस्ट मैं आपको प्रैक्टिकली दिखा दे रहा हूँ। अभी मेरा फ़ोन अनलॉक है तो जिसे जस्ट मैं इसे लॉक कर रहा हूँ। तो मैं अपने मोबाइल के सेंसर के पास अपना हैंड लेके जा रहा हूँ। तो आप देख सकते हो मेरा फ़ोन जो है लॉक हो चुका है। जस्ट मैं फिर से अपना हैंड अपने फ़ोन के सेंसर के पास लेके आ रहा हूँ। ये मेरा फ़ोन लॉक हो रहा है, अनलॉक हो गया। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इस सेंसर जो है ऑब्जेक्ट को डिटेक्ट करके यहाँ पे आपका जो फ़ोन लॉक और अनलॉक कर रहा है। तो ये काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है दोस्तों, आप भी इसे डाउनलोड कर सकते हो। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।